तो बना मारो ये और भी मिलता भाई वो One eternity later. तो गाइस आगे का ट्रैक देखते हैं कैसा। ये सब आ रहे Remember the days we were young, wild and free. ये देगा तेल का ऑमलेट ये बच गए तो हम नीचे जाते हैं अभी, फिर मिलते हैं आपको क्योंकि मजे बहुत है यहाँ पे। ओ आज ऑमलेट नहीं आता, हल्का ऑमलेट तो नहीं है, हल्का यार ये तो बहुत ज़्यादा गिरा भाई। Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. अभी मेरे को पता ही नहीं चला था कि कैमरा कैसा था। ओह ये भी ब्लॉगर का ही है, तेल का ऑमलेट बन जाता अभी। बाकी मैं फिसलते बच गया, तो हमको ऊपर चढ़ना है। ओह बदल भाई फिसलते बचे, तो इधर पे रखना ये। भाई सच में औकात के बाहर आ गए हम भाई, फॉर रियल। उधर को उधर ऐसी कौन सी चीज है बच्चों को डरा रही थी ये, और झरने कितने निकल रहे हैं नीचे देखो, ये देखो ये सामने गिर रहा है, देखो साला तो भाई ये देखो, और इधर तो हमको इधर जाना है। कहाँ पे लगी? ये हमारा कन्नू गिर चुका है यहाँ पर, तो कन्नू से हमने कैमरा ले चुका है, कैमरा ले लिया, अभी गिर चुका हूँ, लग गई कन्नू को, यहाँ पे लग जा रहा हूँ करवाची के रास्ते पे, तो मैंने देखा मेरे कुछ दोस्त मेरे को खड़े हुए मिल गए। थोड़ा कैजुअल लग रहा हुआ नहीं, कैजुअल तो भाई 12 बजे पड़ी है, तो 12 भैया भी गिरा गोप्रो के साथ, गोप्रो में पानी में था, बहुत जोर से लगी, बाकी बच गया मैं। और भाई साहब देखो तो भाई बहुत मज़े आ रहे हैं। अभी हमको आगे साइड जाना है क्योंकि वहाँ पे वो है, और बाकी बहाव इतना ज़्यादा है कि कोई भी डूब सकता है, तो बहुत कम पानी में ही जाएंगे।
मैं गिरा बहुत तेज लाके, मैं बच गया। हाँ तो मीडिया तू तो एक काम कर, वाह मीडिया कर लू कुछ भी नहीं हुआ। इसके ऊपर ही, हाँ इसके ऊपर ही गया था, पूरा बम में से अंदर घुस गया था। अरे सही में कुछ नहीं हुआ, बोलता रहा। पत्थर के ऊपर हम, तो इस पत्थर के ऊपर हम, और ये इधर दो, इधर सब आ रहे हैं। बाकी वो भाई साहब झरना, ओ भाई साहब बहुत चीज मिल गई है। ओ भाई डायरेक्ट पानी आ रहा है, बहुत मजे आ रहे भाई। कैमरा साहब को तो बाकी भाई डायरेक्ट पानी के छोटे छोटे बूंद आ रहे। तो गाइस इतने मजे भाई, बहुत मजे। ये बहुत मजे आ रहे भाई। अभी देखते हैं पानी में नहाएंगे कि नहीं। भाई बहुत इतना हो रहा है। ये भैया और उधर अंकित भैया वीडियो बना रहे। बराबर ये झाड़ी में क्या चल रहा है भैया? भाई साहब जिसको भी जन्नत महसूस करनी हो ना, यहाँ आ जाओ भाई, नो डाउट यहाँ आ जाओ। क्योंकि भाई देखो मतलब भाई अलग ही लेवल का सीन है। हमें कितनी बार गिरा, बहुत भाई पैरों में चोट भी आई है। बाकी भाई मज़ा है ना, जो तो मज़ा भाई कभी जा ही नहीं सकता। बाकी मेरा गोप्रो भी 2 बार गिर गया है, तो देखते हैं भाई क्या हो सकता है। और ये सब शर्टलेस, इनकी शर्ट वगैरह हमको ध्यान रखनी पड़ रही है, क्योंकि भाई इन सबको रील बनाना है, रील या यूट्यूब की वीडियो, तो भाई अपने को देखना पड़ेगा इनके लिए। बाकी ये देखिए गाइस, अभी हमको बहुत ऊपर जाना है भाई, बहुत ऊपर, और शायद ही पता कि रात भी हो जाए। घर जाते जाते मैं नो डाउट हमको 9 बज जाएगी। ठीक है, वो खतरों के खिलाड़ी वीडियो के लिए भाई, अगर वीडियो के लिए शूट ये साले मत करना भाई। अगर तुम हो भी ना तो इतने भयंकर वो वाले मत करना, ये फिर भी नॉर्मल है भाई। वेव्स क्या आ रही है देखो। तो भाई देखते हैं क्या हो सकता है। भरत भाई की वीडियो बनाते हैं। ये फ्लैक्स बॉय भाई मेरी पसली में लग गया बहुत ज़ोर से, पूरी नुकीली वो खतर, और पैर में भी लगी है। तो भाई कुछ नहीं होता रहता है। बाकी देखते हैं क्या होता है। भाई साहब हमारे 12 बज चुके हैं, और भाई ऐसा है आखिरी बार देख लो, भरत भाई आ रहे हैं वहाँ से, और भाई हम ऊपर जा रहे हैं। ये अभी तो एक और नदी क्रॉस, भाई साहब अभी तो एक और नदी क्रॉस करनी है, और अभी की सुपर नदी है जो वही बहुत ज़्यादा ही भाई की सुपर नदी। ट्रैकिंग में जितने मजे हैं उतनी इंजरी भी है। ऊपर हाँ, तो गाइस ऊपर चलते हैं और फिर मिलते हैं, सांस फूल रही है। तो भाई साहब 12 बज चुकी है और हम नीचे आ रहे हैं। अभी ये रिवर भी क्रॉस करनी है, और उसके बाद तो भाई
वो आ गए एंडिंग पे और ये सारे पानी लग रही है। तो गाइस ज़्यादा बड़ी घटना घट गई, सीट टूट गई है, पूरी सीट टूट गई है। भाई का मोबाइल चोर के ले गए लौंडे। बच्चों के दीपक निकल गए। कौन सा सीन नहीं दिखा रहा हूँ, ये बातें बताई नहीं जाती निकालना भाई। तो इधर आओ तो अगर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पे आना। भाई देखो गाड़ी तोड़ दी, पूरी गाड़ी की डिक्की तोड़ दी और फोन भी ले गए। तो भाई बच्चों को पकड़ने जा रहे हैं हम, हाइड एंड सीक खेल रहे हो, वो अपन चेस करेंगे। तो भाई देखते हैं क्या हो सकता है। तो चलो चोर पुलिस खेलते हैं अब रियल लाइफ। बाकी यार भाई बहुत बुरा हुआ, पता है 3,500 रुपए भी चोरी हो गए और डिक्की भी तोड़ दी और आईफोन भी चोरी हो गया। तो भाई इधर आओ, वो बच्चों का फेस बताऊंगा ना, फेस डालूंगा व्लॉग में क्योंकि वो यहीं पे खड़े थे। ये व्लॉग के जो पहले दिख रहे होंगे ना आपको, वही तीनों भाई, वो तीनों चोर थे। एक काले वाले में सब जा रहा क्योंकि वो हमारे पीछे पीछा करने आया था, वो गाड़ी की डिक्की तोड़ के चले गया। बाकी बहुत मारेंगे भाई अगर दिख गए तो मिलते हैं आपको। हम चोर पुलिस खेल रहे हैं। बाकी भाई उनके इलाके में जा रहे हैं अभी, जिन्होंने इनका मोबाइल छोड़ लिया। तो हमने 2-3 भैया से बात करी जो उधर ही जा रहे थे, लोकल थे वहाँ के। तो उनके जो चोर हैं उसके घर जा रहे हैं। बाकी उसकी बुंड फाड़ देंगे भाई, बहुत अगर झगड़ा करना हुआ तो सही में मारेंगे। अच्छा यार जिम दिखी जाएगी, तलवार निकलने तो कुछ नहीं होगा, और अगर इसे पकड़ाया तो फिर तो गाइस देखते अभी क्या होता है। कीचड़ ही कीचड़ हो रहा है, सब चोर पुलिस खेल रहे हैं। ये दे दिया चोर पुलिस, चोर पुलिस। वो भैया का छोटा वाला, वो जो भैया भगाना भी अंदर भैया हमने गाड़ी की लॉक वो डिक्की तोड़ी है, मोबाइल लेके आए। वो देख के भगाना छोटा भाई अभी आपका। इधर ही अंदर, यार यहाँ पे खड़ा था, यहाँ से अंदर गया एकदम अंदर। छोटा सा बच्चा लिया यार। तो गाइस मोबाइल मिल गया भाई, खुश। अरे तो खुश होते को वही खुश होके तो बता दिया है। तो गाइस मोबाइल मिल गया और हम जा रहे हैं वापस। देखो भाई